हेलो फ्रेंड्स, गुडी देवी कुकिंग में आपका फिर से स्वागत है। तो आज की हमारी ये रेसिपी है। तो एक भगोनी में हमने 400 ग्राम पानी डाला है और 200 ग्राम गुड़ डाला है। इसको गैस पर पिघलने तक अच्छे से पका लेंगे। एक उबाल आ जाने के बाद हम गैस बंद कर लेंगे। साइड में हम ये काम कर लेते हैं। एक कढ़ाई लेंगे और उसमें हम 200 ग्राम गेहूँ का आटा डालेंगे। आटा को हम इस तरह से फैलाएंगे और इसमें हम 100 ग्राम घी ऐड करेंगे। तो घी डाला है वो रिकॉर्ड नहीं हो पाया और इसे हम धीमी आंच पर अच्छे से भून लेंगे। इसका अच्छा सा कलर आने लगे तब तक इसे अच्छे से भूनना है लो फ्लेम पर। और ये घी ठसा हुआ है तो इसे पिघलने तक इस तरह से चलाएंगे चम्मच से। ये आप देख सकते हैं घी अच्छे से पिघल रहा है आटे के अंदर और आटा भी इसके अंदर अच्छे से मिक्स हो रहा है। तो लो फ्लेम पर अच्छे से हमें इसे भूनना है। अच्छी सी इसकी खुशबू आने लगे और इसका सुनहरा कलर हो जाए तब तक अच्छे से भून लेंगे। ये रेसिपी आप सुबह सुबह नाश्ते के रूप में या फिर शाम के समय बना के खा सकते हैं। ये हमारे लिए बहुत ही गुणकारी रहेगा और बच्चों को सुबह के नाश्ते में ज़रूर दीजिए। ये हमारा गुड़ पिघल गया है और इसमें उबाल भी आने लग रहा है। एक उबाल आ जाने के बाद हम इसे गैस बंद कर देंगे और ये गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है इसके अंदर। और साइड में हम आटा को भूनते रहेंगे, चम्मच को बीच में नहीं छोड़ना है। ये दोनों काम हमारे साथ में हो रहे हैं। ये हम आटा को अच्छे से भूनेंगे, इसको जलाना नहीं है तो लगातार इस तरह से चलाते हुए पका लेंगे, भून लेंगे। ये आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो रहा है और इसमें थोड़ा सा घी कम लगे तो और ऊपर से डाल सकते हैं इस तरह से। और घी छोड़ने तक हम अच्छे से इसको भून लेंगे। जो अच्छे से भून जाने के बाद इसमें घी छोड़ने लगता है तो आपको समझ में आ जाएगा, घी अलग होने लगेगा। ये देख सकते हैं अच्छे से भून के तैयार हो गया है आटा। अब इसमें जो हमने गुल में पानी उबाल के रखा है वो डाल देंगे छान कर। और इसे धीमी आंच पर अच्छे से पकाएंगे। ये पानी सोख जाने के बाद हम थोड़ा सा पानी कम लगेंगे तो और डालेंगे। तो 200 ग्राम आटा है तो और पानी लगने वाला ही है तो हमें साइड में गर्म करके रखना है पानी। 200 ग्राम आटा है तो इसमें हम 600 ग्राम पानी कुल लग जाएगा। तो साइड में हमें गर्म करके पानी रखना है और इसे धीमी आंच पर अच्छे से जितना आटा पानी सोखता है अच्छे से इसको पकाएंगे इस तरह से। पानी सोख जाने के बाद ये एकदम कढ़ाई छोड़ने लगता है तो ये गुड़ वाला पानी तो सोख गया है और इसमें हम और गर्म पानी ऐड करेंगे। तो एक साथ पानी नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके डालना है। जितना पानी सोखता है उस हिसाब से आप जितना बनाना चाहते हैं उस हिसाब से पानी को गर्म करके रखना है। तो ये पानी गुड़ वाला पानी अच्छे से सोख गया है और इसमें हम और पानी गर्म करके डाल देंगे और इस तरह से धीरे धीरे इसको अच्छे से पकाएंगे। ये रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ये गुड़ की रेसिपी है। ये सुबह सर्दियों के मौसम में गर्मा गर्म सुबह के नाश्ते के रूप में खा सकते हैं। बच्चों को, बूढ़ों को, सबको दे सकते हैं गुड़ का हलवा। ये गर्म रहता है तो इसे इस तरह से आप बना के ज़रूर खाएं। ये आप देख सकते हैं कढ़ाई छोड़ रहा है, अच्छे से पक के तैयार हो गया है। ये गुड़ की रेसिपी, गुड़ का हलवा बोल सकते हैं। तो चीनी में बनाते हैं वो इतना सर्दी के मौसम में अच्छा नहीं रहता है। गुड़ का बनाया हुआ जो सेहत के लिए भी फायदेमंद रहता है गुड़। और सर्दियों के मौसम में इस तरह से गुड़ का हलवा ज़रूर बना के खाएं और दूसरों को भी खिलाएं, बच्चों को, सबको।
ये हमारी रेसिपी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ये हमारा गर्मा गर्म हलवा बनके तैयार हो गया है और अब हम गैस बंद कर देंगे। अच्छे से पक जाने के बाद ये कढ़ाई छोड़ देता है। इसे हम इस तरह से सर्व कर सकते हैं। गर्मा गर्म हलवा बनके तैयार हो गया है। फिर मिलते हैं ऐसी नई रेसिपी वीडियो के साथ। तब तक जय हिंगलाज, जय श्री कृष्णा। थैंक यू।